भी रिंग है और इस टाइप की कुछ रिंग्स हैं हमारे पास जो थोड़ी सी हैवी रिंग होती है इस टाइप। और ये सब हमारे पास स्टेनलेस स्टील है और डेली वॉशेबल होता है। काला तो नहीं होगा? इसकी जो है 2 ईयर्स तक गारंटी होती है। ये बहुत प्यारे लग रहे हैं मुझे। इसमें ये जो ये सब डबलेट स्टोन लगे हैं। स्टोन्स हैं। हाँ, ये सब डबलेट स्टोन है। अच्छा, कितने के हैं? प्राइस क्या होता ये है? जो ये 6000 है। इसके साथ ये जो है हाँ इयर रिंग्स है इसके ना। स्टोन ये क्या नाम बताया? ये स्टोन डबलेट स्टोन है। टैबलेट। ओके, ये सब सही है, वही है? हाँ सेम है। ये डिज़ाइन है हमारे पास। हाँ, बहुत प्यारा डिज़ाइन। साथ ही हाँ इसमें भी 4 कलर प्राइस भी बताती रहिए। 6000। 6000। एक ये हमारे पास इस तरह से थोड़ा सा हैवी है, ये 3000 का है ये स्टोन। ये सब वही स्टोन बताया जो आपने टैबलेट। इस स्टोन की क्या वैल्यू होती है वैसे? ये आर्टिफिशियल स्टोन है लेकिन इनकी जो है ना कि मतलब लाइफ अच्छी होती है, मतलब पानी से ख़राब नहीं होंगे। हाँ, सिर्फ सेव करें परफ्यूम, बस केमिकल से सेव करें। जैसे सबसे कम वैल्यू स्टोन्स में हो तो जरकुन की होती है। हाँ, तो उसमें उस भी ये हिसाब होता है से कि जरकुन की भी मतलब क्वालिटी है। क्वालिटी होती है। ए क्वालिटी, डबल ए क्वालिटी, ट्रिपल ए क्वालिटी, ये होता है जरकुन के। ठीक है। आप भी बहुत अच्छे लग रहे हैं। थैंक यू। मुझे असल में ये जो है ना स्टोन्स वाली ज्वेलरी मुझे ज़्यादा पसंद है, नॉर्मल ज्वेलरी से ज़्यादा। ये जो है ना ये वाली, ये सब पहले जाके अमेरिका लंदन साइड पे। हाँ, ये बनता नहीं है, ये इंडिया से आता है। असल में वो लोग ड्रेस तो इतने ज़्यादा हैवी नहीं पहनते ना वो लोग, तो वो हाँ, ज्वेलरी अच्छी ये पहनते हैं। ज्वेलरी ऐसी ज्वेलरी इस तरह की। स्टोन्स वाली ना। क्योंकि ड्रेस तो उनके लाइट और सिंपल ही हाँ होती है, बिल्कुल। स्टाइलिश होते हैं। क्या रेट्स एंड ग्लासेस के बताएंगे? रेट्स हमने जो है वो आज के लिए 50% ऑफ लगाया हुआ है फ्लैट। तो ये वाले 4000 के थे, 2000 के हुए हैं, वाले 2500 के हुए हैं आफ्टर ऑफ, और ये वाले आफ्टर ऑफ हुए हैं 2500 के। You can have all of these and more designs on didar.com.pk. You can have all these designs and many more on didar.com.pk. ओके, थैंक यू। वालेकुम अस्सलाम जी। ड्रेस खुद डिज़ाइन किए हैं। कितने का ड्रेस है? प्यारे हैं बहुत। रेट भी बताते जाइए सही साथ साथ। ये 69 ये फेस्टिव है सारे 69 69 पार्टी वेयर हैं जी। सब 69 के। ये फेस्टिव है वो भी। अच्छा, ये 39। ये भी आपने खुद ही जी मतलब स्टिच भी खुद ही किया, डिज़ाइन भी किया है? जी। गुड, माशाल्लाह। बड़ी मेहनत का काम होता है, खुद डिज़ाइन करना फिर स्टिच करना। बहुत प्यारी लगी। ये ड्रेस है और कॉर्ड है। ये ड्रेस कितने का है? ये 3900 कॉटन में। अच्छा, कैजुअल ड्रेस। 4300 अच्छा। ये कॉर्ड है। ये कॉर्ड है 3500। मेंस वेयर हबीब कलेक्शन। हबीब कलेक्शन। अच्छा, कहाँ होते हैं आपके? केडीए में एक शॉप है, एक शॉप है शादीगर में। थैंक यू। ये देखिए।
देखिए अभी अच्छा वेस्ट में भी दिए नहीं ना वेस्ट में बैग से आपके पास पर्स है। ये कितने का है? ये 40,000 का है ये अलेक्जेंडर बैग 40,000। इसमें ये रियल सिरोस्कीज लगे हैं अच्छा हमारे सिरोस्कीज लगे हुए हैं और ये एक्स्ट्रा भी दिए हुए हैं सिरोस्कीज बेटी के पास अच्छा बेटी के पास सही सही। ये भी दिया आपकी बेटियाँ माशाल्लाह अच्छा काम कर रही हैं। ये मेरी बेटी बेस्ट ऑफ ब्रांड की है ना कौन सी ब्रांड है? बेस्ट ऑफ बेस्ट ऑफ ब्रांड इसका पेज आपका है बैग शूज होते हैं, बैग होते हैं, ज्वेलरी होती है, स्कार्फ होता है, ये देखिए सारे ब्रांड्स ड्रेस भी होते हैं। मेंस की बेल्ट शूज मेंस के शूज माशाल्लाह बड़ा बस घर पे ही करती हूँ ऑनलाइन कहीं शॉप वगैरह में। ये मैं उठा के देखूँ, हटा के देखूँ।